21 बंदर के हाथ मणि होना, अयोग्य के पास अच्छी वस्तु होना। वाक्य प्रयोग: श्याम जैसे अनपढ़ का विवाह पीएचडी पास लड़की से होना तो बंदर के हाथ में मणि होने के बराबर है। 22 पांचों उंगलियां घी में होना, अत्यधिक लाभ होना। वाक्य प्रयोग: सार्थक का भाई जब से नेता बना है तब से उसकी पांचों उंगलियां घी में रहती हैं। 23 दूध के दांत न टूटना, अनुभवहीन होना। वाक्य प्रयोग: अभी तो सौम्य के दूध के दांत भी नहीं टूटे और वह व्यापार के हिस्से करना चाहता है। 24 गुड़ गोबर करना, बने बनाए काम को बिगाड़ना। वाक्य प्रयोग: रोहित के जन्मदिन की पार्टी बहुत जोर शोर से चल रही थी कि अचानक बारिश ने आकर सब गुड़ गोबर कर दिया। 25 बाल भी बांका न होना, कोई हानि न होना। वाक्य प्रयोग: भारत की सीमा पर जब तक सेना विद्यमान है तब तक कोई भारत का बाल भी बांका नहीं कर सकता। 26 लहू का घूंट पीकर रह जाना, विवशता से अपमान सहना। वाक्य प्रयोग: जब भरी सभा में दुशासन ने द्रौपदी का चीरहरण किया तो पांडव लहू का घूंट पीकर रह गए। 27 कानों कान खबर न होना, बिल्कुल पता न चलना। वाक्य प्रयोग: ये सूचना बहुत गुप्त है, ध्यान रखना किसी को भी इसकी कानों कान खबर न होने पाए। 28 पापड़ बेलना, संघर्ष करना। वाक्य प्रयोग: बी फार्मा में प्रवेश के लिए रोशनी को बहुत पापड़ बेलने पड़े। 29 श्री गणेश करना, काम शुरू करना। वाक्य प्रयोग: सोनू ने आज ही अपनी मिठाई की दुकान का श्री गणेश किया है। लोकोक्तियां: लोकोक्ति शब्द लोक और उक्ति के मेल से बना है, जिसका अर्थ है लोगों द्वारा कहे गए कथन। मनुष्य के लंबे अनुभव के आधार पर जो कथन समाज में प्रचलित हो जाते हैं उन्हें लोकोक्ति कहते हैं। लोकोक्तियां लोक जीवन के व्यापक अनुभवों को सामान्य शब्दों के माध्यम से व्यक्त करती हैं, जैसे लोकोक्ति अपनी अपनी डफली, अपना अपना राग। अर्थ सबका अपनी इच्छा से काम करना। वाक्य प्रयोग: सुरेश के घर में कोई किसी की नहीं सुनता, सबकी अपनी अपनी डफली, अपना अपना राग है। लोकोक्ति सांच को आँच नहीं, अर्थ सच्चे को डरने की आवश्यकता नहीं होती। वाक्य प्रयोग: जब रोहन ने यह चोरी की ही नहीं तो वह डर क्यों रहा है? क्या उसे पता नहीं कि सांच को आँच नहीं होती? लोक में प्रचलित ऐसी उक्ति जो मानव समाज के अनुभव सार को संक्षेप में प्रकट करे लोकोक्ति कहलाती है। यह भी जानो, लोकोक्तियां संपूर्ण वाक्य होती हैं। लोकोक्तियों का वाक्यों में स्वतंत्र रूप से प्रयोग किया जा सकता है। लोकोक्तियां भी मुहावरों की भांति अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर कोई विशेष अर्थ प्रकट करती हैं। लोकोक्तियों के प्रयोग से भाषा सुंदर और प्रभावोत्पादक बन जाती है। आइए कुछ लोकोक्तियां उनके अर्थ व प्रयोग सहित पढ़ते हैं। 1 उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, अपराधी निरपराध पर दोष लगाए। वाक्य प्रयोग: जैसे ही मैंने मेघा की चोरी पकड़ी वो तो मुझसे लड़ने पर उतारू हो गई और चिल्ला चिल्लाकर मुझे ही गलत ठहराने लगी। यह तो वही बात हुई, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। 2 अजगर के दाता राम, आलसी दूसरे पर आश्रित होते हैं। वाक्य प्रयोग: आदित्य पूरे दिन कुछ नहीं करता फिर भी ठाठ से रहता है, सच ही कहते हैं अजगर के दाता राम। 3 घोड़ा घास से यारी करेगा तो खाएगा क्या, मजदूरी लेने में क्या शर्म। वाक्य प्रयोग: अपने मित्र सौरभ की दुकान से मैं स्वेटर खरीदने गया किंतु 10 रुपए कम पड़ गए तो उसने स्वेटर देने से मना कर दिया और बोला घोड़ा घास से यारी करेगा तो खाएगा क्या। 4 बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, मूर्ख व्यक्ति गुणों की परख नहीं कर सकता। वाक्य प्रयोग: गायक द्वारा मधुर गीत गाने पर भी मोहित संगीत कार्यक्रम में से उठकर चल दिया, किसी ने ठीक ही कहा है, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। 5 जैसा करोगे वैसा भरोगे, कर्म के अनुसार फल भोगना पड़ता है। वाक्य प्रयोग: मंगल सिंह को अपने मित्र के कत्ल के इल्जाम में आजीवन कारावास की सजा हुई, किसी ने सच ही कहा है कि जैसा करोगे वैसा भरोगे। 6 छींकते ही नाक कटी,
बुरे काम का फल फौरन मिल जाता है। वाक्य प्रयोग: मंजू आजकल ज्यादा ही घमंड में रहती है। कल नया सूट पहनकर इतरा रही थी और नीचे पड़े पानी को देखकर अनदेखा कर दिया। फलस्वरूप पानी में रपट गई। अच्छा हुआ छींकते ही नाक कटी। 7 का वर्षा जब कृषि सुखानी। नुकसान होने के बाद पछताना व्यर्थ है। वाक्य प्रयोग: फिल्म का समय 3 से 6 का था और तुम 4:30 बजे पहुंच रहे हो। अब तो टिकट खराब हो गए। अब का वर्षा जब कृषि सुखानी। 8 मन चंगा तो कटौती में गंगा। मन की शुद्धता सबसे महत्वपूर्ण है। वाक्य प्रयोग: श्रीचंद्र घर में ही पूजा पाठ करता है, तीर्थों मंदिरों में नहीं जाता। उसका कहना है कि मन चंगा तो कटौती में गंगा। 9 चाह घटी चिंता गई। संतोषी व्यक्ति निश्चिंत हो जाता है। वाक्य प्रयोग: जब से किशनलाल ने संतोषी प्रवृत्ति को अपनाया है, उसके सब दुख दूर हो गए हैं। सच ही कहा है, चाह घटी चिंता गई। 21 बंदर के हाथ मणि होना